हम पहुंच गए हैं लक्ष्मणपुर बीच। यह अंडमान का बहुत ही स्पेशल और यूनिक बीच है। यह नील आइलैंड में पड़ता है। हम यहाँ पे रैनी सीजन के टाइम पे पहुंचे थे, जिसके कारण यह बीच बहुत ज़्यादा खाली था। हमको ऐसा लग रहा था जैसे यह हमारा प्राइवेट बीच है। आप देखिए यहाँ का कितना सुंदर नज़ारा है और यहाँ पे आपको पानी बहुत ही क्लियर दिखाई देगा। इस बीच पे हम पहुँच के अपना क्वालिटी टाइम स्पेंड करने के बाद हम यहाँ से निकले। हमको यहाँ पे एक डॉगी दिखाई दिया। ऐसा लग रहा था कि वो हमारा वेट कर रहा है, हमारे साथ खेलना चाह रहा है। हम उसके साथ थोड़ा टाइम स्पेंड किए, उसके बाद हम आगे निकल